घरेलू इलाज के इस वीडियो में 12 साल तक के बच्चों में खांसी की बीमारी एवं उनके इलाज के बारे में बात करेंगे। कारण एवं लक्षण: ठंडी, खट्टी तथा बलगम बनाने वाली चीजों को खाने से बच्चों में खांसी हो जाती है। अक्सर देखा गया है कि धूल, धुआं, फ्रिज का ठंडा पानी पीने, जुकाम होने आदि के कारण भी बच्चों में खांसी हो जाती है। खांसी में बच्चों की छाती जकड़ जाती है। कफ वाली खांसी में बलगम भी निकलता है। छाती में दर्द होता है तथा खांसने की वजह से नींद भी नहीं आती है। घरेलू उपचार: इनमें से जो उपचार आसानी से उपलब्ध हो उन्हें अपनाएं। सूखे हुए अनार के छिलकों को पीसकर एक छोटा चम्मच शहद में बराबर मात्रा में मिलाकर बच्चों को सुबह शाम 3-4 दिन तक दें। खांसी में बहुत आराम मिलता है। अदरक के रस की 4 बूंदें एक छोटा चम्मच शहद में मिलाकर 3-4 बार दिन में चटाने से खांसी ठीक हो जाती है। थोड़ी सी फिटकरी तवे पर भून लें। एक चुटकी फिटकरी शहद के साथ दिन में 3 बार चटाएं। खांसी जड़ से खत्म हो जाएगी। बच्चों की छाती पर तारपीन का तेल व सरसों का तेल मिलाकर मलने से खांसी में बहुत आराम मिलता है। अगर तारपीन का तेल उपलब्ध ना हो तो केवल सरसों का तेल भी मल सकते हैं। डाबर का हनी टस खांसी के लिए बहुत ही उपयुक्त और बढ़िया दवा है। होम्योपैथी चिकित्सा: सूखी खांसी, छाती में जलन, गले में घड़-घड़ की आवाज में ब्रायो 3 की एक-एक गोली दिन में 4 बार दें। सर्दी लगकर खांसी होने पर एंटिमटाड 6 दें। यदि श्लेष्मा के कारण कफ वाली खांसी हो तो एपिकफ 6 दें। नाक बंद जुकाम तथा खांसी की हालत में नक्सवामी का 6 दें। नोट: ध्यान दें, होम्योपैथी चिकित्सा में होम्योपैथी दवाइयों को चिकित्सक की सलाह से ही दें। धन्यवाद।